चल छोटी, हम इस लड़की के हाथ में खड्डा करके अंदर चले जाते हैं। अरे यार, समुद्र किनारे जाकर रेत से घर बनाने में बहुत ही मजा आता है। अरे छोटी, इसके हाथ के अंदर तो बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है, फिसल कर देते हैं। अरे हाँ दीदी। अरे यार, अचानक से मेरे हाथ के ऊपर यह मकड़ी कहाँ से आ गई? अरे दीदी चलो, हम इस लड़की के हाथ के अंदर इस बैलून को फुलाते हैं और उसके ऊपर कूदे, जिससे बहुत मजा आएगा। अरे दीदी, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। अरे अब तो मेरा घाव बढ़ता जा रहा है, अब मैं क्या करूँ? अरे छोटी, अचानक से हमारा गुब्बारा कैसे फूट गया? कुछ तो गड़बड़ है। अरे चलो, मैं अपने हाथ के ऊपर ठंडी एक्सप्रेस को मार लेती हूँ, जिससे सर्दी लगने लगेगी। अरे छोटी देख, इसके अंदर तो सर्दी लगने लगी, हमारा गुब्बारा भी जम गया। अरे दीदी, हम भी इसके साथ जम गए। अरे वाह, अब तो बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है, मैं बिल्कुल ठीक हो गई।